अराउंड एनिमल्स नेम और उनके ऊपर एक स्टोरी। ओके, चलो स्टार्ट करें हम एनिमल्स नेम। ओके, एक बार की बात है, एक बहुत ही प्यारी सी बच्ची थी महक। महक जो थी वो अपने मम्मा को बहुत प्यार करती थी। एक दिन महक ने अपनी मम्मा को बोला, मम्मा आई वांट टू राइड ए हॉर्स। मैं हॉर्स क्या होता है? घोड़ा। हॉर्स क्या होता है? घोड़ा। महक बोली, मम्मा मैं घोड़े की सवारी करना चाहती हूँ। तो मम्मा ने क्या बोला? मम्मा ने बोला, महक तुम अभी बहुत छोटी बच्ची हो, तुम्हें उसके लिए बिग बनना होगा। तुम टॉल कैसे बन सकती हो? महक ने अपनी मम्मा से पूछा, मम्मा ओके मम्मा, हाउ आई कैन टॉल? मैं टॉल कैसे बन सकती हूँ? तो मम्मा ने आंसर दिया, तुम्हें डेली मिल्क पीना पड़ेगा। डेली क्या पीना होता है? मिल्क। आप मिल्क पीते हो डेली? ओके, जो नहीं पिएगा तो फिर वो टॉल नहीं होगा। ओके, सो आज से आपने डेली मिल्क पीना है। आपको पता मिल्क कहाँ से आता है? पता आपको मिल्क कहाँ से आता है? बताओ कहाँ से आता है मिल्क? की मम्मी ने बताया, वह मिल्क 3 एनिमल्स देती है। और वो 3 एनिमल्स कौन से हैं? काऊ, बुफेलो एंड गोट। ये 3 एनिमल से हमको मिल्क मिलता है। अगर महक तुम ये तीनों एनिमल से मिल्क रोज डेली मिल्क पियोगी तो तुम जल्दी टॉल बन जाओगी। अभी महक ने डेली मिल्क पीना स्टार्ट कर दिया और वन डे महक टॉल बन गई। एक दिन महक हॉर्स की राइड करने लगी। वो हॉर्स की राइड करती कितनी ज्यादा दूर चली गई, बहुत ज्यादा दूर चली गई थी अपने घर से। ठीक है, तो फिर उसको इतनी ज्यादा सर्दी लगने लगी। अभी महक इतनी ज्यादा दूर चली गई थी ना, जंगल से भी ज्यादा दूर चली गई थी, और अभी उसको इतनी सर्दी लगने लगी कि वो कांपने लगी। और फिर वन एनिमल आया उसके पास, एक जानवर आया। वो जानवर कौन था? उसकी हेल्प के लिए आया शीप। शीप बोला, महक मैं तुम्हारी मदद करूंगा, तुम चिंता मत करो। तो फिर महक बोली, क्या सच में तुम मेरी मदद करोगे शीप? वो बोला, हाँ महक तुम मेरी वूल ले लो। वूल क्या होता है? ऊन। शीप बोला, तुम मेरी वूल से बहुत सारे स्वेटर बना सकती हो और फिर तुम ठंड से बच जाओगी। तो फिर महक ने बहुत सारी वूल शीप से ले ली और अपने लिए स्वेटर बनाने लगी और उसने शीप का थैंक यू किया। तो फिर उसने इतने सारे स्वेटर बना लिए। तो अभी महक सोचने लगी, ओह नो मेरे पास तो कितने सारे स्वेटर हो गए हैं, अब मैं इनका क्या करूं? तो फिर महक के दिमाग में एक आइडिया आया, ओह मैं ये स्वेटर अपने घर ले जाऊंगी और ये स्वेटर को बेच दूंगी। फिर उसको फिर सैड हो गई, फिर सोचने लगी, अरे इतने स्वेटर मैं घर कैसे लेकर जाऊंगी? फिर सोच में पड़ गई। तो फिर अब क्या हुआ? 2 एनिमल्स उसके पास फिर से आए मदद के लिए। अब 2 एनिमल्स कौन थे? अब आए उसके पास कैमल और डंकी। कैमल क्या होता है? ऊंट। और डंकी जो होता है वो होता है गधा। और 2 एनिमल्स भाग कर आए और बोले, महक हम सारा सामान तुम्हारे घर सुरक्षित तरीके से पहुंचा देंगे। महक जो थी वो बहुत ज्यादा हैप्पी हो चुकी। उसके बाद महक हॉर्स की राइड करते हुए डंकी और कैमल के साथ अपने घर वापस चली गई। ठीक है, अभी वो देखो घर आ चुकी थी। ठीक है, अभी वो फिर से सोचने लगी, अरे मेरे पास इतने सारे स्वेटर हैं, तो फिर ये स्वेटर तो चोर आकर ले जाएंगे। तो फिर क्या हुआ? ये बेटा वो सोचने लगी, अरे ये सारे स्वेटर तो चोर ले जाएंगे, तो मैं क्या करूं? तो फिर एक जानवर आया। वो जानवर कौन था? डॉग आया। डॉग बोला, डोंट वरी महक, डोंट वरी, मैं तुम्हारे घर को गार्ड करूंगा, मैं तुम्हारे घर की रक्षा करूंगा। जब तुम सो जाओगी तब मैं रात को तुम्हारे घर की चौकीदारी करूंगा। तो फिर महक सोने चली गई और डॉग सारी रात उसके घर की चौकीदारी करने लगा। ठीक है, और नेक्स्ट मॉर्निंग जब महक मॉर्निंग उठी, जोर से भूख लग रही थी, तो वो जल्दी से किचन में
के लिए अपने रूम में चली गई। ठीक है, अपने रूम में चली गई और जब वो वापस आई उसने देखा कि मिल्क का ग्लास जो था वो तो खाली था। सारा जो ग्लास का मिल्क था ना वो खाली था, एम्प्टी था। मैं सोचने लगी अरे मेरा मिल्क कौन पी गया। तो उसने एक आवाज सुनी। वो किसकी आवाज थी?